टर्बो चार्जर को ओपन करने के बाद डायग्नोस करने वाला काम हमने स्टार्ट कर दिया है। अब इस शाफ्ट के अंदर फ्री प्ले आप चेक कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा आ चुकी है। इस फ्री प्ले की वजह से टर्बो के जो फिन्स हैं वो सारे डैमेज हो चुके हैं। अभी टर्बो जो है हमें चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि ये टर्बो नहीं चलेगा, क्योंकि इसकी शाफ्ट के अंदर फ्री प्ले भी काफ़ी ज़्यादा है। उसके साथ साथ इस साइड के जो फिन्स हैं वो भी सारे डैमेज हो चुके हैं। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं सब लोग? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? आई होप सब ठीक ठाक और खैरियत से होंगे, सब मज़े में होंगे। तो जी आज का दिन स्टार्ट करते हैं अल्लाह का नाम लेके और आज की वीडियो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक हमारा होने वाला जी होंडा सिविक RS टर्बो 2021 मॉडल गाड़ी के ऊपर है। और गाड़ी का हम क्या काम कर रहे हैं, गाड़ी मेरे पास आई है पिक की प्रॉब्लम को लेके। कस्टमर कह रहे हैं कि कुछ दिन पहले से एक गाड़ी के अंदर आवाज़ आ रही थी, गाड़ी को जैसे ही आप टर्बो के अंदर भगाते थे, जैसे गाड़ी का टर्बो ऑन होता है तो गाड़ी की अजीब सी आवाज़ निकलती थी। लेकिन आजकल तो गाड़ी की जो पिक है वो परफॉर्मेंस बिल्कुल डेड हो चुकी है और सम टाइम गाड़ी चेक इंजन लाइट्स भी ऑन कर देती है। गाड़ी मेरे पास आ चुकी है, उसको डायग्नोस करने वाला काम स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का ब्लॉग इससे कल तब तक पहुँचते रहे। तो बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं गाड़ी के ऊपर। अस्सलामुअलैकुम। तो फाइनली हम आ चुके हैं गाड़ी के ऊपर। और गाड़ी कौन सी है जी? होंडा सिविक RS टर्बो 2021 मॉडल गाड़ी है, जो कि हमारे पास आई है पिक प्रॉब्लम को लेके। कस्टमर कह रहे हैं कि गाड़ी को जैसे ही भगाते हैं एक अजीब सी आवाज़ आती है और गाड़ी की जो परफॉर्मेंस है वो बिल्कुल डेड है और सम टाइम गाड़ी चेक इंजन लाइट्स भी ऑन कर देती है। तो गाड़ी हमारे पास आ चुकी है, गाड़ी के अंदर चेक इंजन लाइट्स भी ऑन है और गाड़ी 1,25,000 किलोमीटर के राउंड बोर्ड चली हुई है। और अगर गाड़ी को नॉर्मल RPM दें तो इंजन का जो साउंड है वो टोटली चेंज है। और अगर एक काम और करें कि गाड़ी को आप डी में डाल के अगर बूस्ट देते हैं तो इंजन का साउंड आप सुन सकते हैं। गाड़ी बिल्कुल भी RPM ले ही नहीं रही है। ये मैंने फुल थ्रॉटल दबाई हुई है और गाड़ी की कंडीशन आप चेक कर लें, गाड़ी बिल्कुल RPM ले ही नहीं रही है। नहीं तो टर्बो चार्ज गाड़ी तो अच्छी खासी बूस्ट के ऊपर जाके गाड़ी RPM पुश कर देती है, लेकिन गाड़ी के अंदर बिल्कुल भी जान नहीं है। और इसके बाद जैसे ही हमने गाड़ी को कंप्यूटर लगाया तो कंप्यूटर के ऊपर आप देख सकते हैं जो एरर आ रहा है वो आ रहा है P0299 टर्बो चार्जर अंडर बूस्ट प्रॉब्लम। मतलब जो टर्बो चार्जर है वो अंडर बूस्ट है और अपनी बूस्ट जो है पूरी बना नहीं रहा, या बूस्ट आगे इंजन की तरफ जा नहीं रही है, जिसकी वजह से गाड़ी प्रॉब्लम दे रही है। तो अगर इसके टर्बो चार्जर की बात की जाए तो प्रॉब्लम जो है कैसे उसको हल करना है, तो वो टर्बो चार्जर सिस्टम फेलियर, मतलब जो टर्बो चार्जर है वो गाड़ी का फेल है, ख़राब है, डैमेज है, उसको हमें चेंज करना पड़ेगा। तो गाड़ी मेरे पास आ चुकी है। ये पेंडिंग में भी सेम एरर है, टर्बो चार्जर अंडर बूस्ट प्रॉब्लम जो है ये गाड़ी मेरे पास आ चुकी है। इसको अभी कम्प्लीटली हम डायग्नोस करके आपको सारी डिटेल शेयर करेंगे कि गाड़ी के साथ क्या क्या सूरत हाल है, क्या क्या काम गाड़ी के साथ हमें करने पड़ेंगे, ताकि मैं सारी चीज़ आप लोगों को डिटेल में शेयर कर पाऊँ कि गाड़ी हमारे पास किस कंडीशन में आई थी, क्या काम किया, कौन सा मसला था इसके अंदर, वो सारी चीज़ें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप साथ साथ शेयर करता जाऊँगा। गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद डायग्नोस करने वाला काम तो हमने स्टार्ट कर दिया था। कंप्यूटर लगाने के बाद मैंने इसकी एरर वगैरह भी आपको दिखा दी हैं। अभी इंजन को स्टार्ट करके इंजन का साउंड मैं आपको सुना देता हूं। इंजन का साउंड भी टोटल चेंज हो चुका है, क्योंकि टर्बो जो है वो बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा। अभी इंजन का साउंड आप सुने। गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद इंजन साउंड वगैरह मैंने आपको सुना दिया है। अभी मज़ीद इसको डायग्नोस करने वाला काम स्टार्ट करते हैं, ताकि हम चेक कर लें कि टर्बो की बूस्ट कहीं से लूज़ तो नहीं है, लीकेज तो नहीं कर रही है, मतलब ये को पाइप डैमेज है या को पाइप वगैरह लूज़ है। तो बाकी सारी चीज़ों को हमने एक दफ़ा चेक कर लिया है, बाकी सारी चीज़ें इसकी ऑल गुड हैं। अभी टर्बो का जो इनलेट साइड का पाइप है उसको ओपन करते हैं, ताकि हम टर्बो चार्जर को देख सकें कि टर्बो तो हमारा डैमेज तो नहीं हो चुका, क्योंकि सारी चीज़ों को हमने एक दफ़ा रीचेक किया है तो सारी चीज़ें ऑलमोस्ट ठीक हैं। इसीलिए हमने इनटेक पाइप जो था उसको ओपन किया है। अभी आप टर्बो का इनलेट पाइप चेक कर सकते हैं, इसके अंदर इतनी ज़्यादा कार्बन है और इतनी ऑयल की नमी है। इसके साथ साथ इसके अंदर एक नट भी पड़ा हुआ है। अब ये नट कहाँ से आया
उसको मज़ीद डायग्नोस करते हैं और सारी डिटेल आपको शेयर करते हैं, ताकि जो जो मसले मसाइल हैं वो सारी चीज़ें मैं अपने सब्सक्राइबर को, अपने व्यूवर्स को शेयर कर सकूं। तो फाइनली टर्बो के जो फिन्स हैं वो भी आप देख सकते हैं, वो सारे डैमेज हो चुके हैं। अब ये डैमेज क्यों हुए हैं वो सारी चीज़ें मैं आपको साथ साथ दिखाता जाऊंगा, ताकि मैं अपने सब्सक्राइबर्स को हर चीज़ डिटेल में शेयर कर सकूं। टर्बो चार्जर के जो इनलेट साइड के फिन्स हैं वो आप चेक कर सकते हैं, टोटल डैमेज हो चुके हैं। अब ये डैमेज क्यों है, क्योंकि सबसे बड़ी बात जो है, फिन्स को टाइट करने के लिए इनके ऊपर जो नट लगा होता है वो नट ओपन हुआ है। ओपन होने के बाद वो इसके साथ टच होता रहा है। जैसे वो टच होता रहा है वो भी डैमेज करता रहा है। जैसे फिन्स इसके लूज़ हुए हैं तो फिन्स इसके लेफ़्ट और राइट लगते रहे हैं, लगने की वजह से वो भी सारे डैमेज चुके हैं। अब टर्बो चार्जर क्यों डैमेज हुआ है इसका कोई भी आइडिया नहीं है, क्योंकि ये गाड़ी हमारे पास फर्स्ट टाइम आई है। इससे पहले कस्टमर ने इसको ओपन करवाया या टर्बो चार्जर चेंज किया है, उसके बारे में हमें किसी किस्म का कोई भी इल्म नहीं है। अब टर्बो चार्जर जो है वो गाड़ी में से खोल के बाहर निकालते हैं। बाहर निकालने के बाद सारी चीज़ें आपको डिटेल में दिखाते हैं कि मज़ीद इसके अंदर कौन से पार्ट डैमेज हुए हैं, हमें कौन कौन से पार्ट चेंज करने पड़ेंगे, ताकि मैं अपने सब्सक्राइबर्स को हर चीज़ डिटेल में शेयर कर सकूं, ताकि उनको भी आइडिया हो कि अगर इस तरह की प्रॉब्लम अगर उनको फेस होती है तो उन्होंने इस मसले को हल करने के लिए कौन कौन से चीज़ें चेंज करनी पड़ेंगी। अब टर्बो चार्जर को ओपन करने वाला काम तो हमने स्टार्ट कर दिया, ताकि मज़ीद इसको गाड़ी में से बाहर निकालूँ। बाहर निकालने के बाद मैं आप लोगों को दिखा सकूँ कि इसके अंदर कौन सी चीज़ें डैमेज हुई हैं, ताकि हर चीज़ आपको पता चले। टर्बो की जो ऑयल लाइन है उसको भी हमने ओपन किया। ओपन करने के बाद ये इसका फ़िल्टर है जो कि फ़िल्टर करके ऑयल टर्बो को देता है, वो तो बिल्कुल 100% चोक हो चुका है। अब इस गाड़ी के अंदर इंजन ऑयल कौन सा डलता है, क्या चीज़ है, हमें बिल्कुल भी इस गाड़ी की कोई भी डिटेल का आइडिया नहीं है, क्योंकि कस्टमर हमारे पास फ़र्स्ट टाइम गाड़ी लेके आए हैं और वो भी गाड़ी कहते हैं मैंने काफ़ी जगह से डायग्नोस करवाई है, लेकिन उसका कोई भी आइडिया नहीं हो रहा था। इसीलिए मैंने कहा मैं डीलरशिप पे जाता हूँ, ताकि गाड़ी को अच्छे से डायग्नोस करवाऊँ, जो इसका मसला है उसको हल करवाऊँ, ना कि गाड़ी के ऊपर एक्सपेरिमेंट हो और मेरी गाड़ी मज़ीद ख़राब हो। क्योंकि वो बता रहे हैं इससे पहले मैंने काफ़ी सारे सेंसर वगैरह चेंज किए हैं किसी के कहने पे, लेकिन गाड़ी में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं है। देखें, जब गाड़ी का टर्बो डैमेज है तो सेंसर वगैरह चेंज करने से तो कोई भी फ़र्क नहीं पड़ना। अब टर्बो चार्जर को हमने ओपन करके बाहर तो निकाल लिया है। बाहर निकालने के बाद इसकी कंडीशन आपके सामने ही है। इसके फिन जो हैं वो भी सारे डैमेज हो चुके हैं। डैमेज होने के साथ साथ इस शाफ्ट के अंदर आप फ्री प्ले चेक कर सकते हैं। इसमें फ्री प्ले होती है, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं होती है जितनी अब के इसके अंदर है। इतनी ज़्यादा प्ले इस वजह से हुई है क्योंकि इसका बोल्ट ओपन होने के बाद ये चलता रहा है। चलने की वजह से टर्बो के जो फिन्स हैं वो लेफ़्ट राइट लगते रहे हैं। लगने की वजह से वो काफ़ी सारे डैमेज भी हुए हैं और उसकी जो शाफ्ट है वो भी डैमेज हुई है। उसके साथ साथ इसके फिन जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा लूज़ हो चुके हैं। अब ये खाली फिन्स या इसकी शाफ्ट वगैरह चेंज नहीं होगी, क्योंकि इसकी किट ना तो मिलती है ना ही ये आती है कंप्लीट। ये टर्बो चार्जर जो है ये हमें चेंज करना पड़ेगा, लेकिन इसको मज़ीद ओपन करके आपको दिखाते हैं कि इसके जो फिन्स हैं वो किस तरह के होते हैं, कहाँ पे लगे होते हैं। टर्बो के जो इनलेट साइज़ के फिन्स हैं उनको उनकी कंडीशन कैसी है। जो एग्जॉस्ट के फिन्स हैं वो भी मैंने आपको दिखा दी हैं, वो बिल्कुल ठीक हैं। और इसका जो टर्बो का चार्जर का सारी चीज़ें डिटेल वगैरह हैं वो इसके ऊपर मेंशन है, क्योंकि ये होंडा का जेन्युइन ही है, इसमें कोई भी आफ्टर मार्केट अभी तक नहीं लगा हुआ। लेकिन इसका भी कोई आइडिया नहीं है कि ये टर्बो चार्जर क्या पता पहले ऑलरेडी चेंज हो। अब टर्बो चार्जर को मज़ीद ओपन करने वाला काम हमने स्टार्ट कर दिया था, ताकि मैं अपने सब्सक्राइबर्स को हर चीज़ मज़ीद डिटेल में शेयर कर सकूं। अब ये तो आ चुकी है एग्जॉस्ट की साइड, ये कंडीशन आपके सामने है। ये साइड इसकी गुड है, इस साइड के जो फिन्स हैं वो भी ठीक हैं, लेकिन फिन्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा अटक रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर ऐसे है जैसे कोई बैरिंग या कोई चीज़ जो है वो डैमेज हो चुकी है। अब इस फिन्स को टर्बो से बाहर निकालते हैं, इनलेट साइज़ और एग्जॉस्ट साइज़, ताकि मैं सारी चीज़ें आपको दिखा सकूं कि इनमें क्या फ़र्क है। इनको अगर आपने चेक करना हो तो आपने किस तरह से चेक करना है, ताकि मज़ीद सारी चीज़ों को ओपन करके मैं आप लोगों को दिखा सकूं। टर्बो चार्जर जो है वो तो डैमेज है, वो मैंने ऑलरेडी पहले आपको दिखा भी दिया है और बता भी दिया है। इसलिए वो कंप्यूटर के ऊपर जो एरर थे वो इस चीज़ के ही आ रहे थे कि टर्बो चार्जर जो है वो अंडर बूस्ट है। मतलब जैसे टर्बो को बूस्ट बनाने की ज़रूरत है उस टाइम पे टर्बो बिल्कुल भी बूस्ट नहीं बना रहा, और इसीलिए गाड़ी की जो परफॉर्मेंस है वो बिल्कुल डेड है। अब ये फिन्स इनटेक साइज़ और जो एग्जॉस्ट साइज़ है वो दोनों हमने निकाल लिए हैं और वो आपके सामने है। ये इनलेट साइड है, इसके फिन्स जो थे वो डैमेज थे,
वो भी हमने बाहर निकाले और उनकी कंडीशन मैं आपको दिखा दूंगा, क्योंकि एग्जॉस्ट साइड और जो इंटेक साइज़ है दोनों में डिफरेंस है, फ़र्क है। इसलिए मैं कंपेयर करके आपको दिखा दूंगा कि कौन कौन सी साइड किस किस के ऊपर लगती है, ताकि आप लोगों को आइडिया हो। ये जो डैमेज साइड है, ये इंटेक साइड है, ये ही डैमेज हुई है। क्योंकि एग्जॉस्ट साइड जो है वो हमारी बिल्कुल ठीक है, इंटेक साइड जो है वही हमारी डैमेज हुई है। और इसीलिए जैसे ही इसके फिन्स ओपन हुए हैं, ओपन होने की वजह से ही इसने बूस्ट बनाना बिल्कुल ख़त्म की है। कस्टमर बता रहे हैं कि कुछ दिन पहले मुझे ऐसी एक आवाज़ फ़ील हुई है और उस आवाज़ के बाद गाड़ी की परफॉर्मेंस फिर ठीक हुई है। फिर ठीक होने के बाद इसमें आवाज़ के साथ साथ गाड़ी की जो परफॉर्मेंस थी वो भी बिल्कुल डेड होना शुरू हुई है। और सम टाइम तो गाड़ी चेक करिए लाइट भी ऑन करती है और बाद में लाइट्स नहीं जाती जब तक आप कंप्यूटर से उसको रीसेट ना करें। तो गाड़ी को हमने कम्प्लीटली डायग्नोस किया कंप्यूटर से भी, और वैसे भी सारी डिटेल कस्टमर को शेयर की है कि आपकी गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम क्या है, कौन सा पार्ट आपको चेंज करना पड़ेगा। देखें, गाड़ी को डायग्नोस करना ही मेन सारी सीन है। अगर आप गाड़ी को प्रॉपर डायग्नोस नहीं करेंगे तो आपको फॉल्ट नहीं पता होगा। अगर आप फॉल्ट नहीं पता पकड़ेंगे तो आप बिला वजह गाड़ी के पार्ट चेंज करते रहेंगे, आपका मसला हल नहीं होगा। क्योंकि ऐसी कंप्लेंट्स हमारे पास बहुत ज़्यादा आती हैं। टर्बो हम इसका चेंज करेंगे। आज की वीडियो हमारी यहीं तक थी। नेक्स्ट वीडियो में टर्बो चेंज करेंगे, कौन सा लगाएंगे, वो सारी चीज़ें मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको शेयर करता जाऊँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।